हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरे चैनल अमूल टेक्निकल में आपका स्वागत है। तो मैं आज आपको बताऊंगा ऐसा एक यूनिक ऐप जिससे आप अपने फ्रेंड्स जो आपके घर में आते हैं, कोई रिश्तेदार आपके घर में आता है तो आपका फ़ोन जो वो छूना चाहे तो वो छू नहीं पाएगा और आपको पता चल जाएगा कि किसी ने मेरा फ़ोन छुआ है। तो आप जाकर एक्शन ले सकते हैं कि हाँ, मेरा फ़ोन किसी ने छुआ है। तो अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के आइकन को दबा दें जिससे मेरी लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो आप देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मेरी मोबाइल स्क्रीन आप देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं प्ले स्टोर पर और उस ऐप को सर्च करते हैं। तो उस ऐप का मैंने ओपन कर रखा है। तो इसका नाम है डोंट टच माय फ़ोन। तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ और इसके आप देख सकते हैं इसमें पहले से फ़ीचर मेंशन है कि इसमें क्या क्या फ़ीचर मिलता है आपको। इसमें अलार्म लगा सकते हैं, स्टॉप ऑन। तो इसके बारे में मैं आगे बताऊंगा और इसमें आप लॉक भी लगा सकते हैं। तो उसके आगे मैं उसके बारे में भी बताऊंगा। तो चलिए मैं इसके और फीचर्स बताऊंगा। तो चलिए इसको बाहर कर लेते हैं और इसका आप आइकन देख लीजिए कि इसकी रीडिंग है 4.3 की रीडिंग मिलती है आपको। इतने लोग 1 मिलियन लोगों ने इसको डाउनलोड किया है। तो चलिए इसका आइकन देख लीजिए, जो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं इस ऐप को। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। तो ओपन कर लेते हैं तो इसमें पहला आपको ऑप्शन मिलता है सेटिंग। आप देख सकते हैं 3 डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको पहला ऑप्शन मिलता है सेटिंग और ऑल ऐप्स के बारे में वो थोड़ा ऑफ। तो इनके बारे में बताया है और आप पिन कोड लगा सकते हैं, अलार्म सॉन्ग चेंज कर सकते हैं इसका। तो आप इसको चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं मैंने इस फ़ोन को रख दिया है। तो ये अब इसको मैं उठाता हूँ तो देखिए ये वाइब्रेट होने लगा है और ये ऑटोमेटिक ये आपको बता देगा कि हाँ, आपका फ़ोन किसी ने छुआ है। तो चलिए मैं इसमें पिन लगा के दिखाता हूँ कि पिन कैसे लगाएंगे। तो इसमें मैं पिन डाल देता हूँ 1 2 3 4 और ओके ओपन कर गो कर देता हूँ। तो चलिए इसको फिर से स्टार्ट करते हैं तो ये कैसे रिएक्ट करता है। तो देखिए इसको 3 तक ये काउंट होता है। तो चलिए दोबारा फ़ोन रख देते हैं आराम से और चलिए इसमें अब इसको दोबारा छूते हैं तो देखिए फिर से ये वाइब्रेट होने लगा। तो अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं तो लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के आइकन को दबा दीजिए इससे मेरी लेटेस्ट वीडियो